ये है टर्सियर मंकी, जो रात में उल्लू की तरह देख सकते हैं। यह बंदर दिखने में चमगादड़ जैसे लगते हैं, लेकिन यह बंदरों की प्रजाति दुर्लभ है जो साउथ ईस्ट एशिया के जंगलों में पाया जाता है। ये अपने सिर को लगभग 180 डिग्री तक हर दिशा में घुमा सकते हैं, जो उल्लू की तरह होता है। यह कूदने में माहिर होते हैं। ये अपने शरीर की लंबाई के लगभग 40 गुना तक की दूरी तक कूद सकते हैं, और ये बंदर अल्ट्रासोनिक तरंगों का उपयोग करके संचार करते हैं, जो मनुष्य की सुनने की क्षमता से परे होते हैं। ये बंदर मुख्य रूप से मांसाहारी होते हैं, जो टिड्डियों, बीटल्स जैसे कीटों का शिकार करते हैं। छोटे पशुओं, पक्षियों और छिपकलियों को भी खाते हैं।